तो देखिए दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं एलजी फ्रंट लोडिंग मशीन में कैसे आई का एरर आता है। अगर आई का एरर आता है तो आप इसको कैसे सॉल्व करते हैं। आप देख सकते हैं फ्रंट लोडिंग मशीन है और इसमें आई का एरर आ रहा है। आई का एरर इस वजह से आता है कि इसमें पानी इसको नहीं मिल रहा है, मतलब इनलेट वाल्व को सप्लाई में लाइट की सप्लाई आ रही है और इसको पानी नहीं मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आई का एरर आ रहा है। अगर इसको पानी मिलना चालू हो जाएगा तो भी आई का एरर जाएगा नहीं, क्योंकि इसको फिर से आपको रीस्टार्ट करना पड़ेगा और आपको इसके लिए इनलेट वाल्व को चेक करना पड़ेगा कि इसमें पानी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और इनलेट पाइप को भी चेक करना पड़ेगा कि टैप से पानी आ नहीं रहा। आ रहा है तो ये आई का एरर नहीं आएगा। डेफिनेटली आप ऐसे यूज कर सकते हैं, इस तरह से अपने मशीन के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं और आप अपने किसी टेक्नीशियन को पैसे देने से बच सकते हैं। ठीक है, इसके लिए हमारे दोस्तों हमारे वीडियो को देखते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में अगर कुछ है तो आप उसको कमेंट कर सकते हैं। आपको कोई प्रॉब्लम है तो हम सॉल्व कर देंगे। थैंक यू, बाय बाय।